ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਵੀ ਮਾੜੀ ਚੰਗੀ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਟੱਟੀਆਂ ਦੀ ਪਈ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜਿਆਂ 'ਚ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਦੇ भाई रान है कि नहीं में सब पूरी दुनिया पेट्रोल आ रही है अगले जितना रश इधर है ओए होए होए हम 4 मोटरसाइकिलों ने क्या करो जी 3 बाइक आगे जा रही हैं मैंने ब्लॉक कर गाइस आप क्या करेंगे कल था जुमा और आज जुमा है आज जुमा मैं भी खिलौन लूं कर लो दोबारा शुरू से सलाम से स्टार्ट कर जी इस्लाम वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। आगे बताओ अभी हम अंदर क्या करने लगे हैं अभी आप फनी वीडियो बना रहे थे आगे आज जुमा था बाहर नमाज पढ़ने नहीं गया 2 साल एक हम चैलेंज करने लगे हैं अमार का हो गया अब मेरा शूट होने लगा है चैनल ये है कि टिकटॉक ओपन करनी है एक किसी की तस्वीर बनानी है और उसकी तस्वीर पे जो आया वो सुना देना है चाहे ये आ गया मैडी आ गया तो हमें लगा देना ये चाहे जो मर्जी आ गया चल लो जी मेरी भी एक बनाओ थके आ चलो चल भाप गिरवा निशा पोपी को बुलाओ निशा पोपी ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਵੀ ਮਾੜੀ ਚੰਗੀ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕਿਤੇ ਵਿਆਹ ਕਰ ਦੋ नहीं मैंने फ्लैट ਨਹੀਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ चलो ਹੈ जी नेक्स्ट ऐसे कार्ड अजमान सन बोल यूथ वार निशा पोमी आज ये तेरी ये दिखाओ यार चलो ਮੈਂ ਉਸ ਦਾਦੇ ਦਾ हां हम बड़कशंदा अगे मुस्लिम साहब से होना ਬੰਦਾ है ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ 'ਚ चल अरे यार इतने नखरे हैं तुम्हारे कौन उठाएगा मेरे पापा चाहेंगे चल तुझे डोंट तो मैंने करनी है मैं वर्ड एक थके मोबाइल भी होन थके नहीं नेट थके तो फिर कर तो की यार ओए ओ दूजा रखे बुखड़े ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਅੱਜ 3 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਟੱਟੀ ਕੋਈ प्यारी समझ गई कब गई ਕੋਈ ਦੀ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ये इसके भाई हैं ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਅੱਜ 3 ਦਿਨ ਹੋ नेक्स्ट बंदा आ जाओ चल भाई आगे जो आया वो दस नहीं सकते ਮੈਨੂੰ ਟੱਟੀਆਂ ਦੀ ਪਈ ਮੈਨੂੰ ਟੱਟੀਆਂ ਦੀ अगली बार ये गया नेक्स्ट माफ आ जा मेरी बारी आ गई अब मेरी बारी आ गई चल भाई मोटा टट्टी दे यार फाइव एडिशनल रोल को सबसे मोटा भू तू टट्टी आगे फकीरा मैं गरीब हूँ अल्लाह दे ना के मेरे को बोतल पिला दे मिस्कीन तू वाकई जी फकीर है ता बार बार आंदा फकीर है मेरा पुत्र और पी लेना बोतल पी के आया हां चलो हिसाब रह गए लो जी मेरी बारी आ गई ले आओ जी, ले आओ चलो चलो ਜੁੱਤੀ ਚੋਰ जुत्ती चढ़ तो है जुत्ती चढ़ चलो जी ਲਓ ਜੀ ਆਏ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜਿਆਂ 'ਚ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਦਾ ये तो सच्ची बात है ये तो सच्ची बात है जब हम स्कूल में देखा छोटे हुए तब ये करता था बीच में अंकल इसको नीचे ले जाते थे अच्छा जी हमारा ना एक बंदा रह गया ये मेरा एक दोस्त भी चल भाई अदे वे वो एक निक्का भरा है मेरा चल चुप चुप क्या हुआ तुझे क्या हुआ दोबारा सुनो बोल लो क्या हुआ तुझे मुझे बवासीर है फंस गया सीएम ये श्याम ड्राइवर साहब बैठे हुए हैं मेरे यहाँ इस टाइम
वो दो आगे बाइक का एक घर से निकालना और तेल डलवाने जाना है। अब कोई व्यक्ति ये क्या करते करते कुछ और लो जी 4 बाइक रेडी, चारों के तेल डलने हैं। क्या करो जी 3 बाइक आगे जा रहे हैं, मैंने ब्लॉक करना था, मैं था पीछे, वो 3 आगे जा रहे हैं। चेक करो भाई साहब, रश चेक करो, आज तक रश नहीं हुआ जितना रश इधर है। ओए होए होए, हम 4 मोटरसाइकिलों ने 1 2 3, एक गाना है वो कल फुल कराया है, इनका भी फुल हुआ है कल का। थैंक यू, लाख लग गई है। हाँ मैं जिंदगी की पहली बार इतना तेल पाया। मैं आप पे 3 ज़्यादा पहले बार पाया, आधा मैं पाया 2 ज़्यादा पहले। मैंने इसको खड़ा कर देना, आज के बाद यूज नहीं करना। ये मैं भी खिलवा देना है। चेक करो भाई रहा है कि नहीं। ओए होए होए, पेट्रोल शॉर्ट हो गया जी पाकिस्तान में, सब पूरी दुनिया पेट्रोल आ रही है। अगले 20 दिन कोई पेट्रोल नहीं, कोई कुछ नहीं। हाँ जी, आज का व्लॉग कैसा था, मज़ा आया? इसलिए लाइक सब्सक्राइब कर लो। एक लाइक सब्सक्राइब करने से क्या हो जाएगा, जल्दी करो लाइक सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़, कल मिलेंगे एक ब्रांड व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।